अरे बाप रे, इस लड़के ने पेंट में सूसू क्यों कर दिया? दरअसल दोस्तों, ये लड़का हमेशा की तरह एक सूखी नदी के अंदर चिल्लर ढूंढ रहा होता है, लेकिन तभी अचानक से इस लड़के की मशीन के अंदर से कुछ आवाजें आने लग जाती हैं। उसके बाद जैसे ही लड़का वहां रखे एक पत्थर को हटाता है तो वह आवाज और ज्यादा तेज हो जाती है। फिर ये लड़का अपने एक फावड़े की मदद से उस जगह की खुदाई करने लग जाता है और थोड़ा खोदने के बाद ही लड़के को मिट्टी के नीचे कुछ चमकती हुई चीज दिखाई देती है। उसके बाद जैसे ही लड़का उसे मिट्टी से बाहर निकालता है तो लड़के को एक सोने का बक्सा दिखाई देता है। लेकिन फिर जब लड़के ने उस बक्से को अंदर से खोला तो एक ऐसी चीज उस बक्से से निकली जिसे देखकर तो इस लड़के ने अपनी पेंट में ही सूसू कर लिया। लेकिन आगे बक्से से जो निकला उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे, आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता तो करके देख लो। और आखिर में उस बक्से के अंदर से ढेर सारे सोने के सिक्के और हीरे जवाहरात निकल जाते हैं।